स्क्रॉल करते करते थक गए तो ज़रा रुकिए और गॉब्लिन शार्क के बारे में कुछ रोचक बातें जानकर जाइए। गॉब्लिन शार्क की थूथन फावड़े जैसी होती है। इनका शरीर ढीला होता है और पूंछ का निचला हिस्सा कम विकसित होता है। इनका मुंह बाहर निकल सकता है और आँख के नीचे की स्थिति में वापस आ सकता है। ये धीमी गति से तैरती हैं। ये स्क्विड, मछली और केकड़े खाती हैं। वैज्ञानिकों का मानना है कि बेबी गॉब्लिन शार्क अपनी मां के शरीर के अंदर अंडे से निकलती हैं। ऐसी और वीडियो देखने के लिए फॉलो करें या सब्सक्राइब। धन्यवाद।